हाँ तो प्रिय भक्तों, सबसे पहले आप सबको जय जय श्री श्याम, जय जय श्री राम। तो चलते हैं भगवान की परम मंगलमय कथाओं में आनंद लेने के लिए। श्री सुखदेव जी कह रहे हैं, हिरण्यपरीक्षित, जो वसुदेव देवकी जी थे वह पिछले जन्म में कौन थे? तो जो वसुदेव थे वह तो सुतपा नाम के राजा थे, और जो देवकी जी थी वह प्रश्न नाम की रानी थी। इस प्रकार जब उनका जन्म हुआ और दोनों ने घोर तप किया तो भगवान को प्रश्न किया, तो भगवान ने इन्हें आशीर्वाद दिया। लेकिन इन्होंने आशीर्वाद के रूप में भगवान से कहा था कि हे प्रभु, मुझे आपके जैसा ही पुत्र चाहिए और मुझे कुछ नहीं चाहिए। जब इस प्रकार से वरदान मांगा है तो भगवान ने कहा कि हे वसुदेव, हे देवकी, मेरे समान तो इस संसार में कोई पुत्र है ही नहीं, इसलिए मैं ही तुम्हारा पुत्र बन के आऊंगा। इस प्रकार से भगवान ने आशीर्वाद दिया है। तो जब वसुदेव और देवकी जी थे, ये तो उस समय प्रश्नी और सुतपा नाम के राजा थे, तो इनके जो पुत्र हुए हैं उनका नाम था प्रश्निगर्भ। भगवान प्रश्निगर्भ के नाम से विख्यात हुए। बोलिए प्रश्निगर्भ भगवान की जय। तो इस प्रकार जब वसुदेव देवकी जी का दूसरा जन्म हुआ, दूसरे जन्म में थे जो वसुदेव जी थे वह तो कश्यप नाम के ऋषि हुए हैं, और जो देवकी जी थी वह अदिति नाम की रानी हुई है। इस प्रकार उनके द्वारा भी उपेंद्र नामक यानी कि वामन भगवान का भी अवतार हुआ है। बोली वामन भगवान की जय। इस प्रकार जब तीसरे जन्म में आकर के वसुदेव देवकी बने हुए हैं, तब भगवान ने स्वयं कहा है कि हे वसुदेव देवकी, मैंने तुमको ये अपने जो तुम्हारे जन्म हैं इसलिए बतलाए हैं कि तुमको ये याद रहे कि मैं ब्रह्म हूँ और मैं ही तुम्हारा पुत्र बना हूँ। तुम कभी भी मुझ में पुत्र भाव नहीं रखना, क्योंकि मैं तो ब्रह्म हूँ। तुम्हारा इसलिए तुम्हारी भक्ति, तुम्हारी तपस्या देख करके ही मैंने अपना जो बाल रूप है वह प्रकट किया है। इसलिए आप मुझ में संदेह न करें, क्योंकि मैं तो ब्रह्म हूँ, तुम्हारे भक्ति भाव से तुम्हारे बस में हूँ। इसलिए अगर हम भी चाहें तो भगवान को अपने बस में कर सकते हैं। भगवान को बस में करने के लिए भगवान का भजन, भगवान सत्संग, भगवान कथा श्रवण करते रहने चाहिए। तभी भगवान हमारे हृदय में और हमारे अंदर प्रकट होंगे, तो हमारे जितने भी जीवन के कलेश हैं, दुख हैं, वह सब नष्ट हो जाएंगे। जैसे वसुदेव और देवकी जी के कलेश दुख सारे नष्ट हो गए। बोली वृंदावन बिहारी लाल की जय।